तो नवरात्रि का सीजन चल रहा है, मम्मी का व्रत था, तो मैंने सोचा उनके लिए ना फलाहारी नमकीन बना के तैयार करता हूँ। तो उसके लिए मैंने 3 आलू लिए हैं, जिसको हम लोग तो सबसे पहले छील के जो ग्रेटर का बड़ा वाला साइड रहता है ना, उससे ग्रेट कर लेंगे। इसके बाद पानी में इसको अच्छे से धो लेना है, 5-6 बार अच्छे से पानी में धो लीजिएगा, ताकि इसका जितना भी एक्स्ट्रा स्टार्च है पूरा निकल जाए। फिर नींबू डाल के इसको थोड़ी देर के लिए नींबू के पानी में रेस्ट करने देंगे, फिर कपड़े में इसको सुखा लेंगे अच्छे से, पूरा पानी निकल जाना चाहिए। अब इसको हम लोग डीप फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल मीडियम से लो फ्लेम के बीच में। फिर बादाम, काजू, किशमिश, मूंगफली, कड़ी पत्ता, सारी चीज़ों को डीप फ्राई करेंगे, नमक काली मिर्च डाल के मिलाना है, और ये हमारा पंच रत्न, बिल्कुल जो हल्दीराम आता रहता है वैसा नमकीन बन के तैयार हो गया। अब रेसिपी पसंद आई तो रेसिपी को सेव कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।